भारत हमारा ऋषि मुनियों का देश है। उस ऋषि मुनियों के देश में एक संत के ऊपर इतना अत्याचार 11 वर्षों से एक महिला के कहने पर न्याय प्रणाली पॉक्सो एक्ट बाबूजी के ऊपर लागू किया जाता है। तो हम इतनी महिलाओं के कहने पर क्या न्याय प्रणाली के लिए कुछ भी सोचने के लिए एक समय नहीं है? आज एक लड़की ने आरोप लगाया है, जबकि वो आरोप भी सिद्ध नहीं हुआ है। और आज करोड़ों की संख्या में इतने बहनें आज बापूजी के समर्थन में खड़ी है, फिर भी आज उनकी आवाज कोई क्यों नहीं सुन रहा है? आमचे संत सहिष्णू आहे, समतावादी आहे, दयावान आहे, म्हणून आम्हाला सांगतात की घरात बसून माळा करा, जप करा, सब ठीक हो जाएगा। ऐसे हमारे बापूजी कहते हैं, इसलिए हम आज चुप बैठे हुए हैं। लेकिन आइंदा हम चुप नहीं बैठेंगे। अरे नेता के लिए अलग कानून है, अभिनेता के लिए अलग कानून है और संतों के लिए अलग कानून है। कौन सा भारत देश है? ऐसा अंधा कानून क्यों देश संतों के लिए प्रताड़ित किया जा रहा है? जनता भी जानती है और सरकार भी जानती है कि गुरुजी हमारे निर्दोष हैं। जिस तरीके का घिनौना षड्यंत्र रचाया गया है, मीडिया वालों ने दिखाया है, सबको पता है। यहाँ तक के पुलिस भी अगर एफआईआर पढ़ती है कोई दूसरी तो वो बोलती है कि झूठा केस बनाया, बोगस केस बनाया है। कोई वकील भी देखता है केस को तो बोलता है हमने अपने जीवन में इतने 10 सालों से बोगस केस चलता हुआ नहीं देखा है। निर्दोष है, निर्दोष है, बापूजी निर्दोष है।